Hello students, how are you all? I hope you all are fit, fine, inside the home. So in this pandemic, don't let your studies get affected. So here we are with a very important chapter of biology, which have a very good weightage, that is the circulatory system. Let us begin with this chapter. But before we begin, let me get down to the very basics of the circulatory system. First and foremost, the word circulatory or circulation. What do you mean by the term circulation? The term circulation means transportation. And we all know that what is the meaning of transportation? Yes, you are right. Transportation means carrying of goods from one place to another. In the same way, in our body, this full circulatory system does the work of transportation and carries different goods from one place to another, and it makes sure that the useful things reaches to each and every cell of the body. And even the waste is to be collected from each and every cell of the body. So let us begin with the chapter. The circulatory system, as I said, is responsible for transporting materials throughout the entire body. Now the question arises that what does it transport? Kya hai uske paas transport karne ke liye? ट्रांसपोर्ट करने के लिए इट हैज न्यूट्रिएंट्स. न्यूट्रिएंट्स इन द सेंस वॉट एवर वी ईट, आर डाइट कंसिस्ट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स, मिनरल्स, वाइटामिन्स. सो ऑल दोज न्यूट्रिएंट्स आर ब्रोकन डाउन फ्रॉम अ कॉम्प्लेक्स फॉर्म इन टू सिंपल फॉर्म, राइट? एंड दैट थिंग इज बीन एब्जॉर्ब्ड बाय द ब्लड एंड देन ट्रांसपोर्टेड टू ईच एंड एवरी सेल so as to generate energy out of it. And we know that energy is required for doing what? Energy is required for doing what? Work. Energy is required for work, right? So in the same way, it transports nutrients. Water is a very important component of the body. Around 65 to 70% of the body consists of water, and water is an important factor for various reactions and enzymes to react to take a place, right? And oxygen. Oxygen is again one of the most important factor that has been transported by the blood. In the further lecture, we'll see how it is done. So जो न्यूट्रिएंट्स वाटर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कर रहा है, वो वेस्ट भी वहां से कौन लेकर आएगा? वही लेकर आएगा. तो अगर जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो ट्रांसपोर्ट कर रहा है न्यूट्रिएंट वाटर ऑक्सीजन, तो जो वेस्ट है वो भी क्या करेगा? वही लेकर आएगा. तो वेस्ट इन द सेंस लाइक कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, सो इट्स एन अमेजिंग हाईवे that travels through your entire body, connecting all your body cells, right? So before we begin into the detail of the circulatory system, we must know that there are three important components of the circulatory system, that is the heart, blood and blood vessels. Now the blood vessel is bifurcated into arteries, veins and capillaries on the basis of the work performed by them, blood carried by them. Okay, again this we'll see in detail. So for your instance, this is the picture of heart, not this one. Okay, this is a scientific picture of heart. This is blood. We'll see in detail what is blood and of what are the composition of blood. This is a blood vessel artery and this is our vein. And let me tell you that arteries always deals with oxygenated blood and veins always deals with the deoxygenated blood.
The other thing is arteries are deeply situated, veins are superficially, मतलब ऊपर ऊपर जो आपको दिखाई देता है that is what veins, the greenish bluish color वाला वो क्या है, veins है. Okay, arteries take the blood away from the heart and veins take the blood towards the heart. Now what is the meaning of oxygenated and deoxygenated, and what is the purpose, what is the use of oxygen inside the body? See, as you all might have studied a digestive system, and I also said that whatever we eat is in a complex form, but the enzymes in our body break those things down into the simpler ones, and those simpler things are being absorbed by the blood in our body. Okay, so this does not only mean that we get energy only through food. ऐसा नहीं है, सिर्फ खाना खाने से एनर्जी नहीं मिलेगी, जब तक जो खाना है वो सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो जाता, प्लस उसको हम इनहेल करके ऑक्सीजन नहीं अंदर लेते और ये खाना ऑक्सीडाइज नहीं होता, रिएक्ट नहीं करता, तब तक क्या नहीं बनती है, एनर्जी नहीं बनती है. ये रिएक्शन है कि जो भी हमने खाना खाया है वो खाना प्लस इनहेल किया हुआ जो ऑक्सीजन है वो क्या हो, रिएक्ट हो और क्या बनाए, एनर्जी बनाए. ठीक है, तो ये अगर मैं बोलूँ कि ये जो ऑक्सीजन है ये हमारे आर्टरीज द्वारा लाया गया था, तो ये वाला जो ब्लड था ये ऑक्सीजनेटेड था, लेकिन जब वो यूटिलाइज हो गया, रिएक्शन टुक प्लेस, तो ये वाला जो ब्लड है इसमें आपको कहीं भी ऑक्सीजन नहीं दिख रहा, एनर्जी है, कार्बन डाइऑक्साइड है और वाटर है. तो ये क्या है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है. तो ये जो भी रिएक्शन हुआ ये कहाँ पर हुआ, ये माइटोकॉन्ड्रिया में हुआ. आई होप यू ऑल नो वॉट इज माइटोकॉन्ड्रिया एंड वेर इट इज, ऑल्सो नोन एज पावर हाउस ऑफ द सेल. ओके, सो दिस वॉज ऑक्सीजनेटेड ब्लड, दिस इज अ डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, बिकॉज द वर्ड डी मीन्स वॉट, रिमूव्ड और रिमूवल. सो दिस वॉज द ब्लड ब्रॉट टू द सेल विद द हेल्प ऑफ आर्टरीज, and this is again taken back to the heart for refilling oxygen by veins. Okay, now again a small detail on it, the circulatory system is basically of a two type, that is the open circulatory system and a closed circulatory system. ओपन सिस्टम का मतलब ये है जब बॉडी में पूरा ब्लड हो और उन ब्लड में जो ऑर्गेन्स है वो सस्पेंडेड हो. जिस तरह से अगर आप एक स्विमिंग पूल का एग्जांपल ले सकते हैं, स्विमिंग पूल है और उसमें क्या है, लोग डूबे हुए हैं, वैसे ही बॉडी में ऑर्गेन्स डूबे हुए हैं किसमें, ब्लड में. और जो क्लोज्ड सिस्टम है जैसे ह्यूमन बींग्स का है, जहाँ पर जो नसें हैं, जो ब्लड वेसल है, सो द ब्लड इज कन्फाइंड टू द ब्लड वेसल एंड इट ऑलवेज फ्लोज इन दैट ब्लड वेसल. सो दिस काइंड ऑफ सिस्टम इज कॉल्ड क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम. सो इन दिस चैप्टर वी आर इंटरेस्टेड इन अ क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम एंड द वेरी डिटेल अबाउट दिस सिस्टम वॉज गिवन टू अस बाय डॉक्टर विलियम हार्वे. Okay, so please make a note of it that we have two types of systems in animal kingdom Animalia, but here we are interested in closed system. So this is like the circulatory system carries two types of blood, oxygen rich blood and oxygen poor blood. जैसे अभी हमने पहले discuss किया, इसमें ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है. और एक बात, जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है उसमें ये इन बातों का ध्यान रखना है कि ये जो दो ब्लड है ये मिक्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर ये मिक्स होंगे तो हम उतनी एनर्जी नहीं बना पाएंगे जितनी हम अभी बना रहे हैं या जितनी हमारे बॉडी को ज़रूरत है.
तो ये हमेशा हमारे सिस्टम को ध्यान रखना है, और हमारा हार्ट भी उसी हिसाब से अडेप्टेड है कि ये दोनों ही ब्लड क्या ना हो पाए, मिक्स ना हो पाए, वरना हम उतनी एफिशिएंसी से एनर्जी नहीं बना पाएंगे और उतने एफिशिएंसी से हम काम नहीं कर पाएंगे। हमारे बॉडी के रिक्वायरमेंट एनर्जी की बहुत ही ज़्यादा है, एज वी आर मैमल एंड आर सिस्टम इज़ वेरी वेल डेवलप्ड एंड एडवांस्ड रिक्वायरिंग अ गुड अमाउंट ऑफ एनर्जी। सो लेट अस फर्स्ट बिगिन विद द ब्लड। वॉट इज ब्लड? वॉट आर द कंपोनेंट्स ऑफ द ब्लड, है ना? सो वॉट परसेंट ऑफ योर बॉडी इज ब्लड? सी वॉट एवर इज योर वेट, ऑफ दैट वेट 8% ऑफ द वेट इज ऑफ ब्लड। अगर आप 100 kg के हैं तो आपके बॉडी का जो जो ब्लड है उसका कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है? 8 kg है। तो 8% इज वॉट ब्लड, एंड हाउ मच ब्लड डू वी कंटेन? एन एडल्ट ह्यूमन बींग ऑन एन एवरेज कंटेन्स अबाउट 4 to 6 liters ऑफ ब्लड। इन डिफरेंट टेक्स्ट बुक्स द नंबर आर 5, 5.3, 5.5। सो ऑलवेज रिमेंबर इन बायोलॉजी देर इज नो दे विल बी नेवर अ स्पेसिफिक नंबर, देर विल बी रेंज ऑफ नंबर, बिकॉज इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, फ्रॉम रीजन टू रीजन एंड फ्रॉम डाइट टू डाइट। ओके, सो इफ यू टॉक अबाउट द कंपोजिशन ऑफ अवर ब्लड, देर आर टू मेन कंपोनेंट्स, प्लाज्मा एंड सेल। ना वॉट इज अ प्लाज्मा एंड वॉट इज द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लाज्मा इन द ब्लड? इट इज 55%। तो 55% ऑफ ब्लड कंसिस्ट ऑफ प्लाज्मा एंड 45% इज वॉट सेल। ना वॉट इज अ प्लाज्मा? अ प्लाज्मा इज अ स्ट्रॉ कलर्ड, इज अ पेल कलर्ड और से स्ट्रॉ कलर्ड, दोनों का मीनिंग क्या है? एकदम भद्दा सा येलोइश कलर का लिक्विड है, ठीक है, जो हमको ब्लड में तो एक साथ दिखाई नहीं देता। अगर जब हम ब्लड को सेंट्रीफ्यूज करते हैं तब हमको उसमें येलो लेयर अलग से दिखाई देता है। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो प्लाज्मा है उसी में क्या है, ब्लड के सारे सेल्स सस्पेंडेड होते हैं। और ब्लड के सेल्स क्या क्या है? ब्लड में कितने सारे सेल्स हैं? ब्लड में है RBC, WBC और प्लेटलेट्स, है ना? तो ये RBC, WBC और प्लेटलेट्स ये सब के सब कहाँ पर मौजूद है? ये प्लाज्मा में प्रेजेंट है। एक एक करके सबका सिग्निफिकेंस देखेंगे, सबका सिग्निफिकेंस क्या है। टाइप्स ऑफ सेल्स, दैट इज रेड ब्लड सेल्स, व्हाइट ब्लड सेल्स एंड प्लेटलेट्स। अ रेड ब्लड सेल इज आल्सो नोन एज व्हाट? इरिथ्रोसाइट्स। सी देयर आर सेवरल वर्ड्स और टर्म्स इन बायोलॉजी दैट आर लैटिन इन ओरिजिन। हियर द वर्ड इरिथ्रो मीन्स रेड एंड साइट मीन्स वॉट? सेल्स। सो रेड ब्लड सेल्स। व्हाइट ब्लड सेल इज रेफर्ड टू एज अ ल्यूकोसाइट। द वर्ड ल्यूको मीन्स आइदर व्हाइट और से कलरलेस। सो अगेन व्हाइट ब्लड सेल। प्लेटलेट इज नोन एज वॉट? थ्रोम्बोसाइट। नाउ द वर्ड थ्रोम्बो मीन्स टू क्लॉट। क्लॉट, वॉट वॉट टू क्लॉट? क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। सो ऐसे सेल्स विच हेल्प इन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। सो दीज थ्री आर इम्पॉर्टेंट टाइप्स ऑफ सेल्स प्रेजेंट इन द प्लाज्मा ऑफ अर ब्लड। जस्ट क्विक व्यू, दैट प्लाज्मा इज स्ट्रॉ कलर, दैट मीन्स वॉट? पेल येलोविश। स्ट्रॉ मीन्स पेल येलोविश। एंड प्लाज्मा इज मेड अप ऑफ 90% वॉटर एंड 10% ऑफ डिजॉल्व गैसेस, सॉल्ट, न्यूट्रिएंट्स, एंजाइम्स, हॉर्मोन्स, वेस्ट एंड प्रोटीन्स, राइट? यू ऑल कैन पॉज द वीडियो एंड नोट इट इफ यू ऑल वॉन्ट टू। सो वॉट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स प्रेजेंट इन प्लाज्मा? यू ऑल कैन हैव अ लुक ऑन दिस। अमंग दिस वील डिस्कस फाइब्रिनोजन लेटर। विल कीप दिस ऑन होल्ड एंड विल डिस्कस इट लेटर। So if I want to start with red blood cells, so you all can see the image of a red blood cell. Red blood cell is unucleated, or you can say non-nucleated.
The red blood cell of a human, not only human but all the mammals, are a non-nucleated, means there is no presence of nucleus in the cell except camel. सिर्फ कैमल ही है मैमल जिसका आरबीसी क्या है, न्यूक्लिएटेड है. ओके, सो ब्लड में है आरबीसी, आरबीसी में है हेमोग्लोबिन. हेमोग्लोबिन बना है दो पार्ट का, हीम पार्ट इज द आयरन पार्ट, ग्लोबिन इज प्रोटीन. तो आयरन और प्रोटीन मिलके बनाते हैं हेमोग्लोबिन. और अगर आप शेप देखोगे इसका तो कैसा है, बाइकॉनकेव डिस्क शेप, बाइकॉनकेव डिस्क शेप. ठीक है, मेड इन रेड बोन मैरो, प्रोड्यूस्ड इन रेड बोन मैरो. ऑलवेज रिमेंबर ऑल द ब्लड सेल्स आर प्रोड्यूस्ड इन द बोन मैरो एंड दिस प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन ऑफ ऑल द ब्लड सेल इज नोन एज हेमाटोपोइसिस. Hemato here refers to blood and poiesis means production, blood cells ka production. Okay, and the detailed study of blood is called as hematology, and the one who does is known as hematologist. Right, so hemoglobin, just now we discussed that the blood transports the oxygen, right? Whatever the in, see, as you all know that we exchange gases, we inhale oxygen and we exhale carbon dioxide. So inhaled oxygen is bound to hemoglobin and it makes what, oxyhemoglobin. मीन्स जब हमारा हेमोग्लोबिन क्या करेगा, इनहेल किए हुए ऑक्सीजन से बॉन्ड बनाएगा, उसको बाइंड करेगा, तो वो क्या बन जाएंगे, ऑक्सी हेमोग्लोबिन बनेंगे और उसको हर एक सेल सेल तक पहुंचाएगा, ताकि जो हमारा एब्जॉर्ब्ड फूड है वो क्या हो, ऑक्सीडाइज हो और एनर्जी जनरेशन शुरू होए. अब जबकि हेमोग्लोबिन ऑक्सीजन पहुंचा रहा है, जो ऑक्सीजन लेकर जाएगा वही वहां से वेस्ट भी लेकर आएगा. ओके, वही वहां से वेस्ट भी लेकर आएगा. तो जो वेस्ट क्या है, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है. तो जब हेमोग्लोबिन बाइंड्स विद कार्बन डाइऑक्साइड, इट इज कॉल्ड एज कार्ब अमीनो हेमोग्लोबिन. हाँ, नाम थोड़ा बड़ा है, पूरे जिले का नाम लग रहा है, लेकिन क्या करें, नहीं, कार्बमिनो हेमोग्लोबिन. हेमोग्लोबिन तो हेमोग्लोबिन है, कार्बमिनो याद रखेंगे. ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो भी हमारे बॉडी में सेल्स है वो कोई भी लाइफ टाइम नहीं होता. सबका क्या है, अपना अपना लाइफ स्पैन है. उतने दिनों के बाद वो क्या हो जाते हैं, वो मर जाते हैं और न्यू सेल्स क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं. तो जो आरबीसी है उसका लाइफ स्पैन कितना है, 120 डेज. 120 डेज में ये सेल क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं और दूसरे सेल्स प्रोड्यूस होते हैं हमारे बॉडी में. तो हर सेकेंड ऐसे लाखों सेल्स मरते हैं और लाखों सेल्स प्रोड्यूस होते हैं. तो आई होप तुम लोगों को आरबीसी एकदम क्लियर है. और एक बात, आरबीसी के प्रोडक्शन को हम इरिथ्रोपोइसिस कहते हैं. इरिथ्रो मैंने पहले बताया था रेड, और पोइसिस क्या है, प्रोडक्शन है. ठीक है, दूसरा है हमारा वाइट ब्लड सेल, जो मैंने आपको बताया कि इसको हम ल्यूकोसाइट कहते हैं. ठीक है, तो ये जो ल्यूकोसाइट है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वाइट ब्लड सेल का सीधा सीधा कनेक्शन हमारे इम्यूनिटी से है. आई होप सबको इम्यूनिटी पता है, फिर भी मैं एकदम शॉर्ट में बता दूं कि इम्यूनिटी या इम्यूनिटी सिस्टम का मतलब है ऐसा सिस्टम जो हमें बचाता है बाहर के अटैक से. बाहर के जो भी पैथोजन्स, बैक्टीरियाज, माइक्रोब्स, वो जब हमारे बॉडी में एंटर करते हैं तो यही सिस्टम है जो हमें क्या करता है, उनसे डिशुम डिशुम करके मार के हमें सुरक्षित रखता है. द पॉइंट वेयर आवर इम्यूनिटी गेट्स अ वीकर, वी गेट अफेक्टेड बाय द डिजीजेस. ओके, सो वाइट ब्लड सेल्स गार्ड्स अगेंस्ट इन्फेक्शन,
fight parasites and attack bacteria. There are number of WBCs increases when body is fighting. अगर आप बीमार हैं और डॉक्टर आपसे बोलते हैं कि आप ब्लड टेस्ट करवाइए और उस ब्लड टेस्ट में अगर आपका WBC काउंट नॉर्मल से ज़्यादा आता है तो इसका मतलब है कि आप इन्फेक्टेड हैं, आपके बॉडी में इन्फेक्शन हुआ है, क्योंकि WBC का नंबर सिर्फ तब ही बढ़ता है जब बाहर से बैक्टीरियाज या पैरासाइट्स अटैक कर रहे हैं और वो अपनी गैंग बढ़ाकर उनको मार भगाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो WBC है इसके टाइप भी है, दो टाइप है WBC के, दैट इज अ ग्रैनुलोसाइट एंड ग्रैनुलोसाइट मतलब ऐसे सेल्स जिनके साइटोप्लाज्म में ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट है। ग्रैन्यूल्स क्या है? दानेदार सब्सटेंस। और अग्रैनुलोसाइट मतलब जिसके साइटोप्लाज्म में वो दानेदार सब्सटेंस या ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट नहीं है। ग्रैनुलोसाइट इज अगेन डिवाइडेड इनटू एसिडोफिल बेसोफिल एंड न्यूट्रोफिल। बच्चों अगर आप लोगों ने कभी भी माइक्रोस्कोप में अगर देखा होगा किसी भी तरह का स्लाइड तो देखा होगा कि वो जो स्लाइड है वो किसी ना किसी कलर का है, जैसे कि रेड, ऑरेंज, पर्पलिश, पिंकिश। सो दिस डज नॉट मीन दैट अवर सेल इज ऑफ दैट कलर, पर्पलिश और पिंकिश और रेडिश, राइट? आवर सेल्स आर क्वाइट ट्रांसपेरेंट, बट हाउ कम दीज कलर्स आर ऑफ बिकॉज वी हैव स्टेन्ड दोज सेल्स, मतलब हम उनको डाई करते हैं ताकि वो कलर क्या करे, सेल्स के मेम्ब्रेन उसको सोक करें, एब्जॉर्ब करें और वो इम्पार्ट करें, जिसके वजह से हम क्या कर पाए उसको माइक्रोस्कोप में देख सके। समझ रहे हो बात को? तो जैसे कि अलग अलग जो कपड़े होते हैं, कॉटन, सिल्क, जूट, वुलन, तो उनके जो उनको डाई करने के लिए जो कलर होते हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज है, उनका नेचर है, वो अलग होता है। आप किसी भी कलर से किसी भी कपड़े को डाई नहीं कर सकते, राइट? इन द सेम वे कुछ ऐसे सेल्स हैं जो ऐसे कलर से स्टेन होते हैं जो नेचर में कैसे हैं, एसिडिक है। एसिड मीन्स एसिड एंड फिल मीन्स हैविंग एफिनिटी टूवर्ड्स और लविंग, राइट? तो योर एसिडोफिल मीन्स ऐसे सेल्स जिनको हम एसिडिक नेचर वाले स्टेन से कलर करते हैं। बेसोफिल मीन्स, तुक्का तो आप लगा ही चुके होंगे, ऐसे सेल्स जो बेसिक नेचर वाले स्टेन से कलर होते हैं। न्यूट्रोफिल मीन्स ऐसे सेल्स जो न्यूट्रल नेचर वाले स्टेन से कलर होते हैं। एसिडोफिल इज ऑल्सो रिफर्ड टू एज ईओसिनोफिल्स बिकॉज ऑफ द यूजेज ऑफ ईओसिन, अ स्टेन नेम्ड ईओसिन ऑन अ लार्ज स्केल व्हिच इज अगेन एसिडिक इन नेचर। अग्रैनुलोसाइट हैज व्हाट? लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट, right? So here lymphocyte produce antibodies which fight the pathogens and remember in the sense they remember the poison released by them, the style of attacking by them, so as to protect our body in the future from the same kind of pathogen or bacteria. So about this lymphocyte and their action we'll study in detail in the chapter called Health and Disease, right? And the production of WBC is called as what? Leukopoiesis. आप समझ गए नाम क्यों? क्योंकि this is white blood cells and this is what? Production. It is what? Leukopoiesis. Okay? Then there is what? Platelets. Platelets, as I said, it helps in the clotting of blood. Now, what is the need for clotting of blood? When I say
for clotting of blood that does not mean inside the body. Clotting of blood not inside the body. Body के अंदर blood clot हो जाएगा तो काम कैसे चलेगा? Body में तो खून दौड़ना चाहिए, है ना? Body के अंदर blood नहीं clot होना चाहिए. लेकिन अगर कभी injury लग जाती है, cut हो जाता है, एक्सीडेंट हो रहा हो जाता है, सर्जरी होती है, तो क्या होना चाहिए? ब्लड बहता ही रह गया तो हम भी बह जाएंगे बहती हवा सा, है ना? और कहाँ पहुंच जाएंगे बहते बहते? परलोक सिद्धार जाएंगे. तो वो जो कटा हुआ पार्ट है या इंजुरी है या सर्जरी है या चोट है, वहां से जो ब्लड निकल रहा है वो क्या होना चाहिए? क्लॉट. क्लॉट का मतलब क्या है? जमना चाहिए. थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा होके जमना चाहिए, है ना? क्योंकि हम ज्यादा ब्लड लॉस एफर्ट नहीं कर सकते और हम कहाँ चले जाएंगे? एकदम तत्काल ही हमारे फोटो पे हार चढ़ जाएगी, है ना? तो प्लेटलेट्स क्या करते हैं? उससे बचाते हैं. हियर द वर्ड एड मीन्स हेल्प. ओके, तो कैसे मदद करते हैं प्लेटलेट्स? जो भी हमारा इंजर्ड टिश्यू है ना, तो इंजर्ड टिश्यू के यहाँ पे क्या होना चाहिए? क्लॉटिंग होना चाहिए. तो हमारे बॉडी में कुछ एंजाइम्स हैं जो क्या करते हैं? इस काम को अंजाम देते हैं. मैं यहाँ पे उसका पूरा पूरा सीक्वेंस लिख देती हूँ. So thrombokinase releases prothrombin. Prothrombin converts and become active to become thrombin. Thrombin converts fibrinogen into fibrin. And this all takes place in the presence of calcium ions. Calcium is a mineral and our body requires the minerals for performing different functions. Okay, so these conversion of thrombokinase into prothrombin, into thrombin, into fibrinogen. Fibrinogen is a soluble thing and then it is converted into insoluble fibrin. So, hota kya hai? Jahan par bhi cut laga hai, wahan par aisi jali jali ban jana chahiye. Isko bolenge mesh. Aur iske andar se kya nahi hoga? Jo hamara blood ka cells hai, wo bahar nahi aayenge. So, ye jo jali jali, that is of what? Fibrin. And the clotting time is how much? 2 to 8 minutes. Clot होना है, मतलब कभी भी clot नहीं होना है, 2 से 8 minute में हो जाना चाहिए, है ना? एक बार आपकी टिकट कट गई उसके बाद ब्लड क्लॉट हो रहा है तो क्या फायदा है? सो द क्लॉटिंग टाइम इज हाउ मच? 2 to 8 minute. यू कैन पॉज द वीडियो एंड नोट इट इफ यू ऑल विश टू. So, आप देखो ब्लड में कैसे कैसे कंपोनेंट्स प्रेजेंट हैं. अ वेरी ब्यूटीफुल पिक्चर. अगर हम ब्लड प्रेशर की बात करें तो ब्लड प्रेशर क्या है? जो हमारा हार्ट है, हार्ट तो क्या करता है? ब्लड को पंप करता है. और जिस प्रेशर से वो ब्लड को पंप करता है, और वो प्रेशर कहां पर आएगा? हार्ट का प्रेशर. हार्ट ने ब्लड को प्रेशर से पंप किया और सेम प्रेशर इज एक्सपीरियंस्ड बाय द ब्लड वेसल्स. ओके, प्लस जो हमारे हार्ट के चेंबर्स हैं, ऐसे कहते ना, पहले हार्ट पढ़ लेते हैं उसके बाद में आते हैं यहां पर वापस. आर्टरीज और वेन्स हमने देखा है. क्या देखा था हमने आर्टरीज के बारे में? इट कैरीज ऑक्सीजन रिच ब्लड, है ना? एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी. पल्मोनरी आर्टरी नाम ध्यान में रखेंगे. जब हम हार्ट करेंगे तो इसको फिर से देखें. इट कैरीज ब्लड फ्रॉम हार्ट टू टिश्यूज, दैट मीन्स अवे फ्रॉम द हार्ट. लार्ज वेसल्स. Thick walls need to withstand pressure. देखो
जो आर्टरीज है ना, इसके वॉल्स कैसे होते हैं, थिक होते हैं। अगर आप यहाँ पे आर्टरी और वेन को कंबाइन करो तो ये आप मोटाई देखो आर्टरी की और ये वेन की मोटाई देखो, है ना। जो आर्टरीज है इसकी थिकनेस बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू वेन्स। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये थिक भी है और इलास्टिक भी है, क्योंकि ये हार्ट से ब्लड लेकर आता है, तो हार्ट क्या करता है, प्रेशर डालता है, तो उतने प्रेशर को झेलने के लिए इसको थिकनेस भी चाहिए और इलास्टिक होना भी बहुत जरूरी है। जबकि ऐसा केस वेन्स के साथ नहीं है। वेन्स कैसे होता है, वेन्स कंपैरेटिवली उससे पतला है, और अगर आप देखोगे तो ये जो इसका ल्यूमन है, ल्यूमन मतलब जो, अगर मान लो कि जो पाइप है उस पाइप का डायामीटर, दोनों का साइज देख लो, ये कैसा है, ये छोटा है, क्योंकि जब इलास्टिक होगा तो ये और यहाँ से ऐसा स्प्रेड होगा, और ये जो वेन्स है इसका जो ल्यूमन है ये बड़ा है एज कंपेयर टू आर्टरीज, राइट। सो आर्टरीज वेन्स, अब ये कैपिलरीज क्या है? अभी देखो जो आर्टरी है, आर्टरी के पास है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब जो आर्टरी, हमने पहले डिस्कस किया कि ब्लड को हर एक सेल तक पहुंचना है, सेम डायामीटर वाली आर्टरी हर एक ऑर्गेन तक नहीं जा सकती, तो जो आर्टरी है वो क्या करेगी, अपने आप को डिवाइड करेगी। तो ये जो डिवाइड हुआ ये आर्टीरियोल है, ये इससे और क्या हो जा रहा है, बारीक हो जा रहा है, एकदम बारीक महीन, तो ये क्या है, कैपिलरीज है। तो आर्टरी डिवाइड्स इनटू आर्टीरियोल्स एंड आर्टीरियोल्स रीडिवाइड इनटू, आर्टीरियोल्स रीडिवाइड इनटू कैपिलरीज। ओके, सो दिस वाज आर्टरी डिवाइडेड इनटू आर्टीरियोल एंड आर्टेरियोल रिडिवाइडेड इनटू कैपिलरीज। सो द वर्ड कैपिलरी, कैपिलरी इटसेल्फ मीन्स व्हाट, वेरी नैरो। कैपिलरी मीन्स बहुत ही बारीक, नैरो। ओके, देन कैपिलरीज अगेन स्टार्ट फॉर्मिंग, दे फॉर्म वेन्यूल एंड देन वेन्यूल फॉर्म व्हाट, वेन्स। समझ में आ रही बात? तो ब्लड वेसल क्या कर रहा है, अपना जो डायमीटर है उसको कम किया और कम किया, और वो छोटे से छोटे ऑर्गेन में गया, जब काम हो गया तो वहां से वो क्या हो गया, ये पूरा ऑक्सीजनेटेड था, अब यहाँ से ये क्या होते आ रहा है, डी ऑक्सीजनेटेड होता आ रहा है, और जुड़ के क्या बना है, वेन्यूल्स, और जब वो ओरिजिनल फॉर्म में आ गया उतने ही डायमीटर में, तो वो क्या बन गया, वेन्स। ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट अ ब्लड एंड ब्लड वेसल्स। नाउ विल जम्प टू द हार्ट ऑफ द चैप्टर, एंड द हार्ट ऑफ द चैप्टर इज नथिंग बट द हार्ट। सो हाउ कैन वी डिफाइन अ हार्ट? हार्ट इज जस्ट नथिंग बट अ पंपिंग ऑर्गेन। हार्ट इज नथिंग बट अ पंपिंग ऑर्गेन विच कीप्स पंपिंग थ्रू आउट द लाइफ। ओके, विच कीप्स पंपिंग थ्रू आउट द लाइफ। वेयर इट इज लोकेटेड? इट इज लोकेटेड इन द थोरैसिक कैविटी एंड इज प्रोटेक्टेड बाय वॉट, रिब केज। लंग्स एंड हार्ट बोथ आर प्रोटेक्टेड बाय रिब केज। ओके, हार्ट इज एक्चुअली सिचुएटेड एट द सेंटर ऑफ द थोरैसिक कैविटी, बट इट इज अ वेंट टूवर्ड्स द लेफ्ट हैंड साइड, हेंस वी कैन फील द बीट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड नॉट ऑन द राइट हैंड साइड। द एग्जैक्ट पोजिशन ऑफ अ हार्ट वेर इट इज सिचुएटेड इज कॉल्ड मीडिया स्टीनम, इज कॉल्ड मीडिया स्टीनम। दिस इज द लेटरल व्यू ऑफ अवर हार्ट। हार्ट इज डिवाइडेड इंटू राइट हाफ एंड लेफ्ट हाफ। सी द कलर ब्लू, ब्लूइश एंड रेडिश। ऑलवेज रिमेंबर, राइट हाफ ऑलवेज डील्स विद द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, वेर इज लेफ्ट हाफ ऑलवेज डील्स विद द ऑक्सीजनेटेड ब्लड। And these are the two chambers of the heart, superior chambers of the heart. These two are inferior chambers of the heart.
this is a right atrium, this is a right ventricle, this is a left atrium and this is a left ventricle. So overall a mammalian heart is a four chambered, right? Two superior chambers, two inferior chambers, right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle. Am I clear? See, as I said, just see. Now, oxygen rich and oxygen poor are kept apart. This is the central wall which divides both the half. Again, we have a wall over here which divides the superior chambers and the inferior chambers. So there are the names of these septum. These septum is called interauricular septum. These two chambers are known as atrium also, and in some books auricles as well. So this wall which divides both the auricles is called interauricular septum. Septum means nothing but the groove or the wall or the divider. ये क्या होना चाहिए? अगर ऊपर वाला interauricular है तो ये interventricular होना चाहिए. Inter मतलब दो के बीच में. कैसे होता है इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन, इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन, है ना? तो वैसे ही ये दो वेंट्रिकल्स के बीच में है, इंटर वेंट्रिक्यूलर सेप्टम. और ये जो ऑरिकल और वेंट्रिकल को अलग कर रहा है, ये और ये दोनों भी क्या होगा? ऑरिक्यूलो वेंट्रिक्यूलर सेप्टम. बहुत ही इजी है नाम, हर नाम के पीछे कोई राज है, कुछ ना कुछ मीनिंग है, तो उसको समझ के याद करें. इतने सारे पार्टीशन, इतने सारी दीवारें, अंबुजा सीमेंट की दीवारें क्यों बनाई गई है? ताकि ब्लड की मिक्सिंग यहां से यहां और यहां से यहां ना हो पाए. क्योंकि हमें मिक्सिंग ऑफ ब्लड नहीं चाहिए, हमें ब्लड एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में चाहिए. क्योंकि हमें क्या करना है? हमें एनर्जी बनानी है. इसके लिए क्या चाहिए? एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में होना चाहिए.